इसका नाम इंग्लिश में मॉलस्क और हिंदी में इसे मॉलस्क कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं।
हर्मिट क्रैब और हिंदी में इसे एकांतवासी केकड़ा कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं।
क्लाउनफिश और हिंदी में इसे क्लाउनफिश कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इंग्लिश में क्लैम्स और हिंदी में इसे कौड़ी या सीटी कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। और हिंदी में इसे नीला तांग कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इंग्लिश में शार्क और हिंदी में इसे शार्क कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इंग्लिश में सीवीड और हिंदी में इसे समुद्री शैवाल कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इसका नाम इंग्लिश में सीगल्स और हिंदी में इसे सीगल कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं।
ज्योति कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। और हिंदी में इसे समुद्र रत्न ज्योति कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इसका नाम इंग्लिश में पफर फिश और हिंदी में इसे पफन मछली कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इंग्लिश में स्क्विड और हिंदी में इसे विद्रुप कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। इसका नाम इंग्लिश में बलियोगा और हिंदी में इसे बेलुगा कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं।
इसका नाम इंग्लिश में वॉलरस और हिंदी में इसे दरियाई गाय व घोड़ा कहते हैं, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं। समुद्र में पाए जाते हैं।